दोस्तों, एकादशी का व्रत भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए सबसे उत्तम माना जाता है। इस दिन आप भगवान विष्णु के इन दोनों मंत्रों का जाप कर सकते हैं, जैसे ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम नमो नारायणाय। लेकिन किसी अभीष्ट की प्राप्ति के लिए यदि कर रहे हैं तो विष्णु गायत्री मंत्र का जाप श्रेष्ठ होता है। ओम नारायणाय विद्महे वासुदेवाय धीमहि तन्नो विष्णु प्रचोदयात्। पर एकादशी व्रत में सबसे ज्यादा महत्व विष्णु सहस्त्र नाम का होता है। अगर आप कर सके तो जीवन में चमत्कार निश्चित है।